क्वेश्चन नंबर 5 है, टीपू सुल्तान अपनी राजधानी कहाँ बनाई? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है श्रीरंगपट्टनम। क्वेश्चन नंबर 2 है, बंगाल में द्वैध शासन किनके द्वारा लागू की गई? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 7 है, भारत में पहली रेलवे लाइन कब शुरू की गई? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है 1853 ईस्वी। क्वेश्चन नंबर 8 है, अस्थायी बंदोबस्त किसने प्रारंभ किया? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लॉर्ड कॉर्नवालिस।